स्वागत है आपका। 3-4 साल हो गया हमको खांसी आई। खांसी होती है? खांसी आती है और कुछ देर खांसने के बाद बलगम निकलता है और ठीक है। सांस भी फूलती है और 2 महीने से हाथ और पैर हिल रहा है। क्या कर रहा है? धीरे धीरे कंपन 2 हिल रहा महीने है, हाथ पैर कंपन कर रहा है। जी। हाँ, कंपन कर रहा है। एक नुस्खा बता रहा हूँ, वो आपकी खांसी और हाथ पैरों का कंपन और बहुत सारे रोग को फायदा करता है। आपके किचन में पीपले हैं, पीपले, इसे हिंदी में पीपला मूल भी कहते हैं। जैसे शहतूत होता है ना, ऐसी होती है लंबी 1-1.25 इंच की पीपले। ये थोड़ी सी लेके इनका चूरन बना के रख लीजिए, पाउडर बना के रख लीजिए, पीपले। ठीक है। अब आपको क्या लेना है? एक आता है नमक जैतून। नमक जैतून 1 चुटकी ले, 1 गिलास गर्म पानी में डाल दें। और एक आपके किचन में होता है खाने का सोडा, जिसे मीठा सोडा भी कहते हैं, अक्सर पकौड़ियों में डालती महिलाएं। 1 चुटकी खाने का सोडा और 1 चुटकी नमक जैतून। नमक जैतून एक दुनिया का विशेष नमक है जो देखने में बिल्कुल नमक जैसा और स्वाद में नमकीन नहीं होता। याद रखें, ये नकली बहुत मिलता है, असली लेना है। असली लेना शर्त है इस नुस्खे के साथ। 1 चुटकी नमक जैतून पानी में डालें, 1 गिलास गर्म पानी में, खूब गर्म पानी में 1 चुटकी खाने का सोडा पानी में डालें। और ये जो पीपले का पाउडर आपने बनाया है, पीपले का, ये 1 चुटकी खा लें और ये गरम गरम पानी पी लें। दिन में 1 बार या 2 बार। आपकी तमाम समस्याएं अच्छी होना मुमकिन है। दीपा जी, स्वागत है आपका। जी मैम, राधा स्वामी। सर को भी राधा स्वामी, मेरे भाई साहब को। आप ठीक रहें जी। स्वागत आपका, बहुत स्वागत। जय हिंद। मैं बीपी के बारे में पूछती हूँ कि जैसे पूरी खत्म हो जाए बीपी जिसको भी हो, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? बीपी के लिए फिलहाल तो गोली लेते रहिए, लेकिन बीपी की गोली से भी छुटकारा मिल सकता है, कोलेस्ट्रॉल से भी छुटकारा मिल सकता है और हार्ट ब्लॉकेज से भी छुटकारा मिल सकता है। नुस्खा आपको मालूम है। नमक जैतून 1 चुटकी, खाने का सोडा 1 चुटकी, दिन में 2 बार, खाने से पहले या बाद में पानी में मिलाकर ले लिया करें। लंबे अरसे तक लेने से आपकी ये सब समस्याएं अच्छी हो सकती हैं। राजस्थान से हैं गोविंद जी, स्वागत है आपका। नमस्कार मैडम। नमस्कार सर। और हाफिज साहब को भी नमस्कार। जय हिंद। स्वागत सर आपका बहुत बहुत हमारे कार्यक्रम में। मैं ये कहना चाहता हूँ, मेरे औरत को है ना, हर माहवारी में पेट बहुत दुखता है। ठीक है। तो क्या होता, माहवारी में इतना गजब से दुखता है ना, तो बोल नहीं पाते, इतना बहुत गजब पेट दुखता है। तो क्या इलाज है इसका? हकीम साहब से मैं निवेदन करता हूँ, कोई अच्छी दवा दे तो अच्छा है। ठीक है। अच्छा, देखिए, उस समय जब उनका ऐसा हाल हो माहवारी का और पेट बहुत दर्द करे, तो एक आता है नमक जैतून। नमक जैतून 1 चुटकी ले, असली ले, नकली बहुत मिलता है। ये 1 चुटकी पानी में मिला दें और इस पानी से 2 छोटी इलायची खा लें। जो हरी वाली इलायची आती है ना, छोटी वाली इलायची, उसके 2 के बीज खाकर, चबाकर खाकर, ये नमक जैतून का पानी पी लिया करें। आपकी पत्नी जी को फायदा मुमकिन है।